हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं इसके राइडर न्यू वीडियो के साथ। तो चलो दोस्तों, चलते हैं आज कुछ अच्छी वीडियो शूट करने के लिए और अच्छी राइड के लिए। तो अभी हमारे साथ एक भाई जो आगे चल रहे हैं, बाकी आगे मिलते हैं। और एक दो राइडर और हैं। बाकी आज भी हम ग्रुप के साइड ही राइड करेंगे और अब की बार देखते हैं, मज़ा आएगा। और बाकी वीडियो को पूरी देखना, तभी आपको मज़ा आएगा। बाकी चलते हैं दोस्तों। बाकी निकल तो मैं थोड़ी देर पहले गया था, पर अंधेरा हो गया था। मैंने कहा जब थोड़ा सा लाइटिंग हो जाए उसके बाद व्लॉग स्टार्ट करूँगा। तो दोस्तों, हम निकल चुके हैं करनाल बाईपास से और सिंगल लाइन के साथ। बाकी अभी काफ़ी लोग आ रहे हैं और ये देख रहे हो पूरी लाइन चल रही है। तो आज ऐसे लाइन एकदम सीधी चल रही है। तो दोस्तों, बाकी सारे आ गए हैं, देख रहे हो। ये आपकी MT, रॉयल एनफील्ड और R15, MT स्कूटी, मतलब ज़्यादातर सारी बाइक हैं। और बाकी देखते हैं अभी कौन कौन आ रहा है, फिर यहाँ से हम निकलते हैं आगे राइड के और इन्जॉय करते हैं दोस्तों। चलो बाकी मिलते हैं आगे। और हवा चलिए दोस्तों, बढ़िया एकदम। और बाकी आपको लोकेशन हम आगे दिखाएंगे। काफ़ी लोगों को पता चल गया होगा जो हम करनाल बाईपास रोड से हम निकले हैं। तो यहाँ पर कुछ ही लोकेशन है। दोस्तों, हम आ चुके हैं सारे राइडर। ये हमारा राणा ढाबा और ये रहा, देखो लोकेशन। देखते हैं अंदर, एंजॉय करते हैं दोस्तों और देखते हैं बाकी सारे राइडर इकट्ठे होके जो जो आए हैं। सिग्नेचर कराए थे ना अभी, तो उसके बाद मिलते हैं आपको। तो दोस्तों, देख रहे हो फुल फन। तो दोस्तों, जैसे कि मजा आया आज, बहुत मजा आया भाई। स्विमिंग पूल था मस्त। और भाई मजा आया। मजा क्यों नहीं आएगा भाई। तो दोस्तों, अभी नहा के स्विमिंग पूल में फुल मज़े आए। उसके बाद ये देखो सारे अभी हैं और हम निकल रहे हैं यहाँ से, क्योंकि बहुत टाइम हो गया और थक गए हम। तो चलो दोस्तों, बाकी वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करना। ओके, बाय बाय।